जिंदगी में कुछ दर्द ऐसे भी मिले जिन्होंने जान भी ले ली और जिंदा भी छोड़ दिया। प्यासे होकर पानी को पीते हैं। यकीन करें, अगर आप डायरेक्टली नेचुरल विटामिन सी अपनी स्किन को दें तो आपकी स्किन ऐसे ग्लो करेगी मानो बच्चों की स्किन हो, बेदाग, बिल्कुल शफाफ, और वो कहते हैं ना ग्लास स्किन, जी हाँ, वो ही स्किन आपकी बन सकती है। हम आज सिर्फ अपनी स्किन को चावल और विटामिन सी की खसूसियात देंगे। 1 कप आपने लेने हैं उबले हुए चावल, बहुत अच्छे से सॉफ्ट होने चाहिए, बिल्कुल इस तरह से नरम होने चाहिए, ठीक है। आपने इसका पानी निकाल देना है और ये हो गया हमारे पास 1 कप उबला हुआ चावल। अब आपने लेने हैं ऑरेंज पील्स, ठीक है, माल्टे के छिलके। माल्टा आ गया है जी, अगर आप अभी फायदा नहीं उठाएंगे तो कब उठाएंगे। तो आपने यहाँ पे लेना है जी 1 कप ही ऑरेंज पील्स, माल्टे के फ्रेश छिलके आपने लेने हैं, ठीक है। और इसके साथ आपने डालना है 1 चम्मच एलोवेरा जेल। अगर फ्रेश एलोवेरा जेल ऐड करना चाहते हैं तो वो बेहतरीन हो जाएगा। मेरे पास नहीं है इस टाइम, तो यहाँ पे मैं मार्केट वाला इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन खासा प्योर है। जहां से मिलेगा वो भी मैं आपसे कमेंट में शेयर कर लूंगी। अब आपने इसमें डालना है जी 2 से 3 चम्मच रोज वाटर, यानी कि अर्के गुलाब का। अगेन बता दूं, सिर्फ 4 इंग्रेडिएंट मैंने इसमें यूज किए हैं। अब इन चारों को आपने मिक्स कर लेना है, ग्राइंड कर लेना है। ये हमारा पेस्ट बहुत ही ब्यूटीफुल से रेडी हो गया है, जिसे आप छान लेंगे, यानी कि स्ट्रेन कर लेंगे मलमल के कपड़े से। ये देखिए, ये हमने पेस्ट को छान लिया, यानी कि स्ट्रेन कर लिया। उसके बाद आप इसे बनाकर कम से कम 10 दिन के लिए अपनी ड्रेसिंग टेबल पर रखेंगे। अब आपने इसको लगाना कैसे है वो भी बताऊंगी। पहले बता दूं कि ये हर स्किन टाइप के लिए है। अगर आप अपनी स्किन के कलर टोन को 1 से 2 टोन अप करना चाहते हैं, ब्राइट करना चाहते हैं, लाइट करना चाहते हैं, ग्लो लाना चाहते हैं ना, तो ये नाइट क्रीम सिर्फ आप ही के लिए बनी है। जल्दी से अगेन कहूंगी कि वीडियो को महफूज कर ले। अच्छा, ये आपने क्रीम बना ली, इसे बनाकर रख लिया। अब आपने जब रात को सोना है, चेहरे को अच्छे से वॉश करना है। चेहरा वॉश करने के बाद जब ड्राई करेंगे ना, उसके बाद आपने इस क्रीम को लगाना है पूरे चेहरे पर, हल्का हल्का सा मसाज करना है, ज्यादा नहीं करना। आपकी स्किन इतनी जल्दी इसको जज़ब कर लेगी कि आपका ख्याल है, क्योंकि चावल और विटामिन सी डायरेक्ट हम अपनी स्किन को दे रहे हैं। तो यकीन करें, बहुत ही जल्दी से ड्राई हो जाएगी ये क्रीम और आपने रात को सो जाना है। सुबह जब आप चेहरा वॉश करेंगे ना, आप खुद इसके रिजल्ट्स देखेंगे और मुझे बताने पर मजबूर हो जाएंगे। तो जल्दी से बताएं कौन कौन इस क्रीम को बनाकर इस्तेमाल करने वाला है। भाई मेरी तो फेवरेट है, आपकी भी फेवरेट है क्या? और आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये भी आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। जनाब, आपकी ढेर सारी प्यार की मुझे तो आदत हो गई है और मैं कमेंट बॉक्स में हर कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करती हूँ। आप मेरी प्रीवियस वीडियोस भी देख सकते हैं कि सबको रिप्लाई करने की मैं पूरी कोशिश करती हूँ। खैर, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। खुश रहिएगा, आबाद रहिएगा।